Bande Guru Padadandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhu Bande Nityananda Sahoditam Sri Nanda Nandana Bande Radhika Charano Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Vanam Bansha kalpataru vashakipasindu bivacha Patitanang pavuni bhavishna bibhyo namo namaha Mukankaroti vachalang pangungang haitigirim Yat ki patam hangabandi paramanandamadavam Brinda vaitu sidhapai piyavai keshva shacha Shna bhakti pade devi shatvavatvai namo namaha Narayana namaskritta narancaiva narottamam Deving sarasvating vyasam tato jayo mudire Sankirtane kishno katho pudeshe Gauriya patrasya prakasane cha Sadanurakta guru bhakti yukta Bhakti Pramadaksha Jagod Varayna Deyam Sada Paribhavagnam Abhishtaduham Tethas Padam Siva Virinchanutam Saranyam Vetatiham Panutaval Vavadiputam Bande Mahapurushate Charna Ravindam Yat Pada Pallavanakachandamani Chataya Bispuriji to Kimapiko Vodushadarsh Purnanuragra Sasagra Saramurti Saradhika Mikada Kipam Karushi Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Bindu Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Ajanulambita bhujo kanuka budhato Shankirtanai kapitaro kamala yatakshu Vishambaru dijavaru yugadharma palo Bande jagat priyakaru karuna bhataro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Ajanulambita bhujo kanuka budhato Shankirtanai kapitaro kamala yatakshu Vishambaru dijavaru yugadharma palo Bande jagat priyakaru Karuna Bhataru Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura surair vandito dibba rupam Bhuktin cha muktin cha tada sinitam Bhavanu rupe na sada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tabam bhagam Narayano Priyamanango Madhaparam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Bhagisa Joshua Badane
Lakshmirjasya vakshasi yasyasti hidaye sambhid tvam nishingamaham bhaje. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Nidehamadyam sulabham sudurlabham plavam sukalpyam gurukarnadharam mayanu kulena navashati ritam bhama pumanu bhavadhim natare tuswatmaha nidehamadyam sulabham sudurlabham plavam sukalpam gurukarnadharam mayanu kulena navashati ritam Puman Bhavadim Natari Tuswatmaha Gauriya Goshtipati, Sisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Paramahansa Jagat Guruji ne bataye that jab se Mayavadi Lok, Sahajya Lok, गौड़िया वैष्णव का वेश धारण करकर गौड़िया समाज में प्रविष्ट हो गया तब से हंगामा मच गया समस्या आन पड़े गौड़िया गोष्ठीपति सुशील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी भोपा परमहंस जगत गुरु जी ने बताए जब से मायावादी लोग सहजिया बदमाश ये सब जब गौड़ियों भजन का नाम लेकर हमारा गौड़ीय समाज में प्रविष्ट हो गया तब से बड़ा मुश्किल हो गया तब से हंगामा मच गया शुद्ध भक्ति का विचार बहुत शुद्ध भक्ति का जो विचार है ऊंचा विचार है इतना गिर गया कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है मायावादी लोग जो है गुरु वैष्णव में अविश्वास है गुरु वैष्णव का नित्यता भगवान का नित्यता भक्ति का नित्य भक्तो भक्तो भक्ति भगवान का नित्य स्वरूप को नहीं मानना इसका नाम है मायावाद जब से ये लोग आया तब से शुद्ध भक्ति का एकदम 12 बज गया कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है सब चाहता है कि अपना मनमानी भजन करे लेकिन वो सोचता नहीं ये लोग सोचता नहीं गुरु वैष्णव का अनुगत के अलावा भगवत भजन संभव नहीं ये लोग सोचता ही नहीं ये विचार ये भगवत भजन जो है अनुगत्व गुरु वैष्णव का अनुगत्व के अलावा हरि भजन संभव ही नहीं भगवत भक्तो जो है वास्तव जो शुद्ध भक्तो है भगवत भक्तो ये कभी समाज का जो चिंता स्रोत है समाज का जो यूजुअल फ्लो ऑफ थॉट्स समाज का जो स्वाभाविक ये समाज का जड़ समाज का जो चिंता का स्रोत है बह रही है इस चिंता स्रोत में शुद्ध गुरु वैष्णव अपने को गंवा नहीं देता कभी भी ये चिंता स्रोत में अपने को बहा नहीं देता गंवा नहीं देता शुद्ध गुरु वैष्णव कभी ये जगत का कामिनी कंचन प्रतिष्ठा ये सब का लिए ये सब मल मूत्र संग्रह करने के लिए इकट्ठा करने के लिए व्यस्त नहीं है शुद्ध वैष्णव जो है ये कभी भी इस जगत का कनक कामिनी और प्रतिष्ठा लोलुप
नहीं हो सकते शुद्ध वैष्णव। लोगों का प्रशंसा या लोगों का निंदा इसमें कुछ आता जाता नहीं, शुद्ध भक्तों की ये विचार है। लोगों का प्रशंसा और लोगों का निंदा इसमें उसका कुछ आता जाता नहीं। सम्यक दृक् समान दृष्टि रखने वाले वैष्णव हर वक्त अदोष दर्शी वैष्णव हर वक्त अदोष दर्शी, कोई दोष नहीं दिखता है किसी का। वैष्णव हर वक्त अदोष दर्शी लोक धर्मों वेद धर्मों सामाजिक अत्याचार सामाजिक रूल्स एंड रेगुलेशन जो भक्ति का खिलाफ है, सामाजिक तारण अत्याचार समाज का निंदा घृणा लज्जा ये सब में उदासीन रहकर हर वक्त विप्रलम्ब भाव लेकर कृष्ण कीर्तन हरिकथा कीर्तन में व्यस्त रहते हैं, इसी का नाम है शुद्ध गुरु वैष्णव। इसी का नाम है शुद्ध गुरु वैष्णव। जगत का आदमी ये सब गहरा विचार समझ नहीं सकता कभी। ये भगवत का सेवा भगवान का निष्कपट सेवा छोड़कर जगत में कल्याण का कोई दूसरा रास्ता है ही नहीं। जगतवासी ये सोचने के लिए तैयार नहीं है, विचार करने के लिए तैयार नहीं। निष्कपट रूप से भगवत सेवा छोड़कर अत्यंतिक कल्याण का कोई रास्ता है ही नहीं। कृष्ण विमुख होकर जीव इधर उधर भटक रहा है, कभी योग मार्ग में कभी ज्ञान मार्ग में कभी कर्म कांड में है, कभी निर्विशेष ज्ञान मार्ग जो भी है इसे दौड़ते रहता है। इसमें मंगल लाभ करने का कोई चांस ही है नहीं। किंतु भगवत सेवा का अंदर में इतना सामर्थ्य है, लेकिन भगवत सेवा का अंदर में इतना सामर्थ्य है इतना ताकत है, ये साक्षात भगवान का चरण दे सकता है। भगवत सेवा छोड़कर दूसरा कल्याण नहीं है। भगवान का सेवा छोड़कर जीवों का कल्याण का कोई रास्ता नहीं है, कोई रास्ता नहीं है, क्या करें। मिलावटी भक्ति जो सब मिलावटी भक्ति है, ये मिलावटी भक्ति के द्वारा भगवान को संतुष्ट नहीं किया जा सकता है, भगवान का भजन करना संभव नहीं। लेकिन पूरा दुनिया ये मिलावटी भक्ति का ओर दौड़ रहा है। पोपाद एक कहानी कह रहे हैं कि हर आदमी ये जो नकली भक्ति है इसी को ही भक्ति मानकर अनंत काल के लिए नरक में जा रहा है, उल्टा रास्ता जा रहा है। पोपा जी एक कहानी बताए, बोले एक बड़ा ब्रिटिश कंपनी है और ईस्ट इंडिया कंपनी मतलब वो इंडिया में आकर बिजनेस जमाया, बड़ा साहेब बड़ा बिजनेस कर रहा है, बड़ा कंपनी का मालिक है, इसका बड़ा बड़ा डारी है, डारी मछुआ व्यापार को संभालने के लिए उसको भारत में ही रहना पड़ता है। और ये साहेब ने मीठा आम खाया है भारत में,
मीठा आम तब की जमाने बहुत दिन पहले एक्सपोर्ट इंपोर्ट भी बहुत मुश्किल से हुआ करता था सब कोई को। तो ऐसे ही वो मीठा आम बहुत खाए, इतना आनंद हुआ, इतना आनंद हुआ, अरे महाराज जी भर के खाए। और छुट्टी का समय, जब छुट्टी मिली तो सोचा चलो अपना देश में गया, बिलायत में गया घूमने के लिए, अपना घर में, घर में गया, घर में जाके उसका पोता पोती भाई बंधु सब कुछ है, रिश्तेदार सब, पिता माता सब कुछ है। वो जाके आम, ये जो आम है, आम का इतना प्रशंसा किया, हमने जिंदगी में खाया ही नहीं इतना सुंदर, आम से बढ़कर कोई फल होता ही नहीं। अब आज जो पोता पोती है वो लोग तो बड़ा जिद्दी जिद प्रकाश किया, राम को भी खिलाना पड़ेगा। बोले कहाँ से खिलाए, बोलो नहीं आप तो जानते नहीं, आप खाया है हमको खिलाओ। साहेब ने क्या किया, बोले सोचा समझा अब तो उपाय भी नहीं है, कोई आम फम तो इधर है नहीं, तो उन्होंने क्या किया, उसका चपरासी को बोला तू एक काम कर, एक काम कर, वो जो तेतुल है ना इमली है, जो इमली ताला बोलते हैं ना, इमली इमली ला, पक्का इमली, उसका साथ एक काम कर, थोड़ा शायद या तो कुछ गुड़ फुड़ इसको उसको मिक्स कर दे। बोल क्या होगा, और तू करना, करने का बाद हमारा दाढ़ी में लगा दे, पूरा दाढ़ी में लगा दिया। और बच्चा लोगों को बोला, पोता पोती को बोला आ जा, और मेरा जो दाढ़ी है इधर आम है खा। और बच्चा लोग तो मीठा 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 स्वादन हो रहा है, बड़ा आनंद हुआ, बड़ा कितना सुंदर इतना फल है, खट्टा मीठा चटपटी वो सुंदर है, हाँ इतना सुंदर है। प्रभुपाद ने बताया, देख प्रभुपाद ने बताया, देखो ये जो नकली भक्ति कर रहा है ये लोग का ऐसा ही है, जो अपना सेंस ऑर्गन इंद्रियों के द्वारा, जो लोग अपना सेंस ऑर्गन इंद्रियों के द्वारा अर्थात ये मेटेरियल एक्सपीरियंस जागतिक अभिज्ञानता के द्वारा अप्राकृत जगत का कुछ जानना चाहता है, अप्राकृत वस्तु भगवान का बारे में, भक्तों का बारे में, धाम नाम का बारे में जानना चाहता है, भगवान का नाम रूप गुण लीला, ये लोगों का हालत है। ये साहेब, ये जो साहेब है वो पोता पोती को जैसे अपना दाढ़ी को खाने बोला, इसी को आम समझ के बच्चा लोग आनंद से उछल पड़े, ऐसा ही है। और प्राकृत सहजिया लोक है, वैष्णव विरोधी जो है, जब वैष्णव विरोधी है ये सब अप्राकृत वैष्णव गण को, अप्राकृत गुरु वैष्णव को, भगवान को, भगवान का नाम को ये नापने के लिए प्रयास पर चेष्टा करे तो वंचित हो जाता है। ऐसे ही जड़ो जगत का साहित्यिक राइटर ऐतिहासिक वैज्ञानिक निर्विशेष दार्शनिक मायावादी जितना बड़ा बाहरी विचार में पंडित हो ना क्यों, ये लोगों का हालत है। वो साहब का दाढ़ी चूसने का साथ साथ वो जो आनंद वो अनुभव करता है आम खाने का, ऐसा ही है, असली कुछ नहीं मिले। इसीलिए उपदेशामृतों का ये जो जो रूप गोस्वामी पाद का दिखाया हुआ जो श्लोक चर्चा हो रहा है हमारा बहुत दिन से, उत्साहात निश्चात द्विजात तत्त्व कर्म प्रवर्तनात् संग त्यागात् शतो वृत्वेहि सर्वीर भक्ति ही प्रसिद्धति, ये चर्चा करते हुए हम लोग तत्त्व कर्म प्रवर्तन का विषय बहुत दिन से चर्चा कर रहा है। और इस सिलसिले में
पिछले दिन में बताया था मायावादी और नास्तिक ये सब जो लोग है ये लोग का संग बहिर्मुख संग है, इसलिए ये लोग का संग हर हालत में त्याग करना ही है, त्याग करना ही है हर हालत में, यह और कोई रास्ता नहीं है, त्याग करना ही पड़ेगा। और सबसे बड़ा मुश्किल है भक्तों का बेस लेकर, सन्यास का बेस लेकर, आचार्यों का बेस लेकर अगर ये मायावादी है तब तो हो गया छुट्टी आप लोगों का। जो हालत अभी है मायावादी नास्तिक, नास्तिक है, बदमाश है, लोचार है, आचार्यों का आसन में बैठा हुआ है, लोगों को चीट कर रहा है, मायावादी है, नास्तिक है, गुरु वैष्णव भगवान विश्वास ही नहीं है, ये ड्रामा रचा रहा है। इसीलिए भक्तिवंत ठाकुर जी ने बताया ये भगवत बहिर्मुख व्यक्तियों का संग करना उचित नहीं है, त्याग करना जरूरी है। हमने बताया था रूप गोस्वामी और एक जगह लिखा है बरम हुतावह पंजरांतर व्यवस्थिति, भगवान मेरे को ये सब असत्संग मत दो, अगर आपका इच्छा हुई तो एक काम करो चारों ओर आग जलाकर मेरे को पिंजरे का अंदर रख दो, धर दो। बरम हुतावह ज्वाला अंजर ज्वाला पंजर अंतर व्यवस्थिति मुकुंद विमुख वासहा मकुंद वास संगवास वैशसम। सबसे कठिन है, सबसे खतरनाक है ये बदमाश मायावादी का संगत संग करना, नास्तिकों का संग करना। और अगर वैष्णव आचार्यों का बेस में, वैष्णव सन्यासी का बेस में अगर मायावादी है तब तो कहना ही क्या, तब तो छुट्टी हो जाएगा, हो गया छुट्टी, और कुछ करने का कुछ है नहीं, हो गया। व्यवहारिक कार्यों भक्ति मोटर कह रहे हैं अगर हम व्यवहारिक कार्यों में इन लोगों के साथ लड़ाई करना शुरू कर दे समाज में हंगामा मच जाएगा, क्योंकि हमको तो जाना पड़ेगा। ऐसा बहुत बार हुआ, पोपात को बुलाया है कासिम बाजार मुर्शिदाबाद में, प्रभुपाद को बुलाया है वाराणसी बनारस यूनिवर्सिटी हिंदू यूनिवर्सिटी में बुलाया ना, मंदिर का अंदर में भी वैष्णवों का भेष रचा कर मायावादी उपस्थित है, तो हर हालत में लोगों का साथ काटापिटी लग जाएगा। इसीलिए भक्तिवंत ठाकुर जी ने बताया व्यवहारिक रूप में व्यवहारिक कार्यों ये लोगों का साथ अगर एक जगह आना पड़े कुछ ही देर के लिए तो ये तो होगा ही होगा। शिला सच्चिदानंद भक्तिवंत ठाकुर जी ने बताया संग होता है प्रीति के द्वारा, जहाँ प्रीति का कोई क्वेश्चन नहीं है वहाँ संग का कोई प्रसंग नहीं है। इसीलिए व्यवहारिक जगत में बाजार हाट में ऑफिस कचौरी में जो जगह हमारा व्यवहारिक कार्यों में जरूरत है तो ये लोग तो आएगा ही मेरा सामने, तो जरूरत से ज़्यादा जावद अर्थो प्रयोजनम जैसे विचार है ना, जितना जरूरी है ये कार्य जो हो जाए जितना लोगों का साथ हमारा जरूरत है वो होने का बाद ये लोगों का साथ और कोई लिंक रिश्ता नहीं रखना है। कृष्ण भक्ति का स्वरूप जिन लोगों का हृदय में उदित नहीं हो पाया
कृष्ण भक्ति का स्वरूप जो लोग का चित्त में हृदय में उदित नहीं हो पाया, ये लोग ज्ञान कर्मों का आश्रय लेकर सर्वदा अहंकार प्रकाश करता है, ये करेगा ही करेगा। ये हम प्रोफेसर है, हम डॉक्टर है, हम बैरिस्टर है, ये तो होगा ही होगा। कृष्ण भक्ति का स्वरूप जिन लोगों का हृदय में उदित नहीं हो पाया, ये लोग ज्ञान कर्मों ये सब आश्रय लेकर हर वक्त दाम्भिक रहता है, अतः ये लोग भगवत बहिर्मुख। चाहे मेरा पिता हो, चाहे मेरा दोस्त हो, पत्नी हो, जैसे रामानुजाचार्य जी, ध्यान दे, जैसे रामानुजाचार्य जी इनके पत्नी जमाम्बा बड़ा दुष्ट प्रकृति, गुरु वैष्णव को अपमान करने वाले कर्मकांडी में आस्था रखने वाले बड़ा अभिमानी अहंकारी है, रामानुजाचार्य जी ने बहुत मुश्किल से श्रील रामानुजाचार्य जी ने बहुत मुश्किल से इसका हाथ छुड़ाया। श्रील सच्चिदानंद भक्तिविनोद ठाकुर ये उदाहरण देते हुए, श्रील सच्चिदानंद भक्तिविनोद ठाकुर ये उदाहरण देते हुए भक्त लोगों को उपदेश दिया, देखिए जैसे रामानुजाचार्य जी हर हालत में अपना कर्मकांडी पत्नी वैष्णवों को अपमान करने वाली लोक संग त्याग किया है, संन्यास लेके चला गया। अपना घर में अगर बीवी बदमाश है, बच्चा है, सब वैष्णवों का खिलाफ है, वैष्णव अभिमानी, ये लोगों का साथ आप संग करने गया तो आपका सत्यानाश हो ही जाएगा। मैंने यहां तक बोला, अगर आपका बच्चा मछली मांस खाता है, मैंने यहां तक भी बोला, लेकिन आदमी जो है इतना उल्लू है, इतना गाधा है, समझता ही नहीं। हम बोला देखो आपका बच्चा तो आपका पास प्यारा है, लेकिन वो भजन नहीं करना, गुरु वैष्णव के साथ इसका कनेक्शन नहीं है, आसान नहीं है। आप अगर बच्चा को प्यार करोगे अंतर से तो आपका हो गया, भजन नहीं होगा, क्योंकि असत्संग हो जाएगा। आप बच्चा को अगर चुम्बन किया मुंह पे, गाल पे नहीं, तो आपका आमिष भोजन हो गया। पत्नी को, आप बच्चा को कुछ किया तो आपका आमिष भोजन का फल मिलेगा, क्योंकि आप डायरेक्ट चुम्बन किया तो हो जाएगा आपका, लेकिन आदमी सुनने के लिए तैयार नहीं। श्रीला सच्चिदानंद भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बताया, जैसे रामानुजाचार्य जी ने हर हालत में अपना बीवी का संग छुड़ाया, आपका अगर हरि भजन में आस्था है, विश्वास है, भजन में आनंद लग रहा है, गुरुचरण आश्रय किया है, तो हर हालत में आपको एक बीवी बच्चा का संग से दूर रहना जरूरी है। भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बताया, अगर प्रीति एक्सचेंज हुआ, प्रीति, तो आपका संग हो गया। जहां प्रीति का विनिमय नहीं है, तहां संग बोला नहीं जा सकता। जैसे समाज में बाजार खरीदने गया, किसी का साथ मीठा बोली बोला, ये तो संग नहीं है, ये तो हम अपना बाजार में गया अपना काम को पटाने के लिए ऐसा बोला। लेकिन जब श्री चैतन्य महाप्रभु जी ने बाजार में जाया करते थे, और खुला बेचा सीधौर का नाम सुना है, खुला बेचा सीधौर माने केले का फल मूल सब बिक्री करते थे, इसका साथ जो चैतन्य महाप्रभु जी उसका जो मजा किया,
ये पृथ्वी निमय है, ये पृथ्वी निमय है। तो बीवी बच्चा रहेगा, बीवी रहेगी, बच्चा भी रहेगा, सब रहेगा, लेकिन ये लोग अगर भगवत विद्वेषी है, गुरु वैष्णव विद्वेषी है, ये लोग का संग हर हालत में त्याग करना है। अगर व्यवहारिक संबंध रखोगे, बीवी है, साड़ी मांग रही है, ठीक है, ले लो ले लो, व्यवहारिक संबंध, नहीं तो काटा पीटी लग जाएगा। भक्ष्म ठाकुर जी ने ये बताया, जब तक प्रीति विनिमय नहीं हो रहा है तब तक आपका संग माना नहीं जाएगा। आप डायरेक्टली प्रॉस क्वार्टर में नहीं जा रहे हो, लेकिन आपका साथ किसी प्रस का आंतरिक प्रीति बन गया, तो आप मन ही मन उसका चिंता कर रहे हो, तो इसका संग हो रहा है। प्रीति जहां विनिमय नहीं है, इसीलिए रूप गोस्वामी पाद ने ददाति प्रतिगिन्नाति पिच्छति जो है, ये सब श्लोक बताया। जो भी है अभी तत्त कर्म प्रवर्तनात् प्रसंग में अन्याय और व्यतिरेक दोनों किस्म का विचार है। अन्याय माने डायरेक्टली असत्संग नहीं करना, डायरेक्टली जो है ऐसा ऐसा करना, भक्ति का रास्ते में धाती असत्य तुलसी आदि वैष्णव का प्यार करना, सद्धर्म परीक्षा प्रश्न करना, विष्णु पित्वार्थे उपवास आदि व्रत पालन करना, विष्णु कृष्ण तीर्थ में वास करना, भागवत कथा आदि, ये सब डायरेक्ट है। तत्त कर्म प्रवर्तन प्रवर्तनात् ये तो है, लेकिन व्यतिरिक्त रूप में मायावादी का संग नहीं करना, नास्तिकों का संग नहीं करने, सब व्यतिरिक्त रूप में। व्यतिरिक्त रूप में बहु शिष्य नहीं करना, अगर ज्यादा शिष्य करोगे तो कुत्ता बिल्ली का हालत जो है, कुत्ता बिल्ली बच्चा पैदा करता है ऐसा हो जाएगा, कुत्ता बिल्ली का माफी। तो ज्यादा शिष्य नहीं करना, बहु शिष्य और बहु शास्त्र पाठ नहीं करना, बहु शास्त्र पाठ करने से आपका मन भ्रमित हो जाएगा। शुद्ध भक्ति में जिन लोगों का श्रद्धा का उदय नहीं हो पाया, ऐसा मापिक लोगों को शिष्य करना उचित नहीं है। शुद्ध भक्ति में जिन लोगों का श्रद्धा का उदय अभी तक हुआ नहीं, ऐसा लोगों को शिष्य करना उचित नहीं है। इस विषय पर हमने चर्चा किया, अगर किसी का अंदर में श्रद्धा बिल्कुल है, इसका सामने हरिनाम उपदेश करना, ये तो इसका श्रद्धा तो है ही है, लेकिन जिन लोगों का श्रद्धा नहीं है, इन लोगों को हरिनाम सुनाकर श्रद्धा पैदा करना ये तो जरूरी है। लेकिन ऐसा कैसा विचार है जो बोला अश्रद्धावान व्यक्ति को हरिनाम उपदेश करना अपराध है, नाम अपराध है। वो तो हमने इसका विचार बताया था, अशुद्धावान व्यक्ति को हरिनाम उपदेश नहीं करना, इसका मतलब ये नहीं है कि हम प्रचार में जाकर हमारा सामने जो जितना सारे आदमी हैं जिसका पास श्रद्धा का कोई क्वेश्चन नहीं है, गुरु है ना शुद्ध भक्ति का बात, तो ये लोगों को नहीं बोलना, तो प्रचार का माने क्या हुआ। जिलों का अंदर में श्रद्धा नहीं है और है भी थोड़ा बहुत कम है, उतना ज़्यादा नहीं है, गुरु वैष्णव को विद्वेष नहीं कर रहा है, ये लोग को हरिनाम सुनाना जरूरी है। और अप्राकृत हरिनाम सुन के लोग का जिंदगी में बदलाव, इन लोगों का जिंदगी में बदलाव आ सकता है। और अशुद्धावान व्यक्ति को हरिनाम उपदेश नहीं करना, इसका मतलब ये है कि श्रद्धा अगर नहीं है, श्रद्धा पैदा करने के लिए बोलना है, लेकिन बोलने का साथ साथ ये लोग अगर चिढ़ जाए, आपको आक्रमण करने आए, गुरु वैष्णव हरिनाम सबका खिलाफ आक्रमण करे, तो उसको नहीं बोलना। इसका विचार हमने दिखाया। अगर ऐसा ही होता,
जिसका अंदर में श्रद्धा नहीं है उन लोगों को नहीं बोलना। तो फिर नित्यानंद हरिदास ठाकुर को महाप्रभु जी ने आदेश किया, जाओ जाओ नित्यानंद, जाओ हरिदास, आमार आज्ञा ये करो प्रकाश, हर वक्त हर घर घर में जाकर हरिनाम सुनाना। तो फिर अपराध अगर हो जाए तो क्यों सुनाए? तो इसका माने ये है, तो श्रद्धा नहीं है तो उसको तो सुनाना है, लेकिन सुनने का बाद वो चिढ़ जाए, गुस्सा हो जाए, गाली देना शुरू करे, अपमान करे, तो इसको नहीं सुनाना, ये माने है। अगर श्रद्धाहीन व्यक्ति को नहीं सुनाना तो किसी को हरिनाम मिलने का कोई चांस ही नहीं है, तो फिर कैसे मिलेगा? ये विचार हमने बता के बताया था, दिखाया था आपको। तो भक्तिविनोद ठाकुर जी ने उद्वेग, भक्तिविनोद ठाकुर जी ने उद्वेग प्रकाश की, भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बड़ा उद्वेग प्रकाश की है। भक्तिविनोद श्रील सच्चिदानंद भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बड़ा उद्वेग प्रकाश की है। ठाकुर जी ने बताया है, शुद्ध भक्ति में जिन लोगों का श्रद्धा का उदय नहीं हो पाया, ऐसा मार्गिक आदमियों को शिष्य नहीं करना। अगर करना शुरू कर दो भक्ति संप्रदाय दूषित हो जाएगा, भक्ति संप्रदाय पूरा दूषित हो जाएगा। और महारंभादि बड़ा बड़ा उत्सव, भंडारा आदि बड़ा बड़ा उत्सव, यज्ञ आदि महारंभादि, बहुत हजारों आदमी को बुलाया, महारंभादि क्रिया का उद्यम करने से भगवत भक्ति ह्रास हो जाती है। मैंने पिछले सप्ताह ये बारे में चर्चा की, श्रील गौर किशोर दास बाजी माया परमंश गुरुपाद पद्म परमंश श्रेष्ठ गौर किशोर बाजी महाराज ने पोपाद जी को बताया, अमार प्रभु आप कली का ब्रह्मांड में नहीं जाना, किसी को शिष्य नहीं बनाना और किसी का संग नहीं करना। पोपाद जी ने बताया, बाहरी विचार से मैंने बाबा जी महाराज का एक बात भी पालन नहीं की, बाहरी विचार से मैंने बाबा जी महाराज का एक बात भी पालन नहीं की, लेकिन हकीकत तो ये है, लेकिन हकीकत तो ये है, मैंने ना तो कोई शिष्य बनाया, मैंने कभी कली का ब्रह्मांड में नहीं गया, मैंने किसी का संग नहीं किया, क्योंकि मेरा परमहंस गुरुपाद पद्मो क्योंकि मेरा परमहंस गुरुपाद पद्मो शिला गौर किशोर दास बाबाजी महाराज मेरा परमहंस गुरुपाद पद्मो मेरे को इतना ऊंचा संग दिया, मेरा परमहंस गुरुपाद पद्मो मेरे को इतना संग दिया, इतना संग दिया, इतना ऊंचा संग दिया, इसका बाद हमारा कोई नीचा संग घटिया संग दुष्ट संग करने का कोई रुचि है नहीं। मैंने किसी को शिष्य नहीं बनाया, सारे गुरु बनाया, मैं कली का ब्रह्मांड में नहीं गया कभी, मैं भागवत कथा का आस्वादन करने के लिए, विचार करने के लिए गौड़िया मठ का अपराकित प्रांगण में गया है, मैंने कोई अन्याय नहीं किया है। भक्तिविनोद ठाकुर जी ने कीर्तन में लिखा है, श्रील सच्चिदानंद भक्तिविनोद ठाकुर जी ने कीर्तन में लिखा है, मठ मंदिर दालान बारी ना करो प्रयास, मठ मंदिर बड़ा बड़ा बिल्डिंग आदि नहीं करना। श्रील सच्चिदानंद भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बताया, कीर्तन में लिखा है, मठ मंदिर दालान बारी ना करो प्रयास, ये मठ मंदिर और बड़ा बड़ा बिल्डिंग आदि इसका प्रयास ना करें, क्योंकि करने से आपका भजन छूट जाएगी, खत्म हो जाएगा, भक्ति का नाश। क्यों?
बोले कहाँ तक आप, कहाँ तक आप संभालोगे आपको, इतना बड़ा व्यवस्था कर दिया। ये व्यवस्था का संचालन करने के लिए ये जो मठ मंदिर सोसाइटी बड़े बड़े गेस्ट हाउस सारे बताकर सारे हंगामा हो गया। क्यों, कहाँ जाए, हरिनाम करें कि ये कुत्ता बिल्ली मापिक शिष्यों को समझाए, कहाँ जाए। गुरुजी के सामने बहस कर रहा है, लड़ाई हो रहा है, कहाँ करे, ये करे कि वो भजन करे हरिनाम, कि हरिकथा बोले, हरिकथा सुने, क्या करे। क्योंकि लड़ाई झगड़ा में व्यवस्था का संचालन करने के लिए समय चला जाएगा। बड़ा बिल्डिंग, कौन बिल्डिंग में कौन लड़की बाजी कर रहा है, क्या कर, सब हमको देखना पड़ेगा। उसके लिए फिर एक काम करो, पूरा एकदम क्या किया, सीसी कैमरा लगा दिया, और सीसी कैमरा का पीछे और लोग लगा दो, जैसे सैरोपुली में हुआ, सीसी कैमरा लगा दिया, और सीसी कैमरा का पीछे क्या हुआ, और हंगामा मच के पुलिस आया, हमारे इतना सेवा है, पुलिस कह रहा है कि आप सीसी कैमरा पिछले एक महीना दो महीने का हमको दिखाओ, अब हमारा कोई काम नहीं बचा, चलो ये दिखाते रहो पुलिस वाले को। महाराज, बड़ा सोचने का विचार करने का चीज है, बस हो गया। जितना बड़ा करोगे उतना ही आपका अंदर में उतना पावर तो है नहीं, इसी में उलझ जाओगे। इसीलिए भक्तिमन ठाकुर जी ने इच्छा करके कीर्तन में लिखा है, सिद्धांत मठ मंदिर दालान बारी ना करो प्रयास, मठ मंदिर बड़े बड़े बिल्डिंग आदि ये सब मत करो, कि इससे आपका भजन का समय खा जाएगा, आप भजन नहीं कर पाओगे, संभव नहीं। तो फिर मंदिर नहीं बना है, बोले ऐसा बा ऐसा है, भागवत जी महापुराण में लिखा है महाराज, श्रीमद भागवत जी महापुराण में तो लिखा हुआ है, भगवान श्री कृष्ण उद्धव जी महाराज जी को कह रहे हैं, उद्धव जी महाराज जी को कह रहे हैं क्या, मन मंदिर मत मंदिर करे द्विरम, मेरा बड़ा बड़ा मंदिर करना, बड़ा बड़ा मंदिर करना। अरे भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं कि मेरा बड़ा बड़ा मंदिर करना, और भक्तिमन ठाकुर कह रहे हैं कि मठ मंदिर दालान में ना करो, क्या बात है, ये कंट्राडिक्टरी है, किसका माने। श्री सच्चिदानंद भक्तिमन ठाकुर का कहने का मतलब है, आम आदमी जो महापुरुष है उसका बात तो छोड़ो, जैसे परम पूज्य माधव गोस्वामी महाराज अगर 50 मठ को चलाए फिर भी इसका लिए भक्ति है, बाकी आम आदमी वो अपना मन को कंसेंट्रेट नहीं कर सकता, पैसा चाहिए, भंडारा आ रहा है। मैंने देखा किसी महाराज, बहुत महाराज जी को उद्वेग, अरे महाराज भंडारा आ रहा है, बहुत इतना हजार लोग प्रसाद पाएगा, उसका दे भिक्षा तो जरूरी है, हाँ जरूरी तो है ही है, चलो जाओ। ऐसा करके आपका भजन का समय खा जाएगा। यद्यपि भक्तिविनोद ठाकुर जी का कहने का ये मतलब नहीं है कि आप अलसी बन जाओ, ध्यान दे इस बात पर, शिला सच्चिदानंद भक्तिविनोद ठाकुर का कहने का मतलब ये नहीं है कि आप भजन का नाम लेकर अलसी बन जाओ, ये नहीं बताया। भक्तिविनोद ठाकुर का कहने का मतलब है, अगर आप गुरु की पास से भजन कर रहे हो, अपना सेवा कर रहे हो, गुरु जी का सेवा कर रहे हो, ठीक है, लेकिन जब बड़ा बड़ा व्यवस्था करने जाओ आपका उसी विषय में आप उलझ जाओ, आपका चिंतन वहां चला जाएगा, आप उतना सहन करने का भी क्षमता नहीं है आपका अंदर में, जितना हंगामा सहन करके आप पूरा व्यवस्था आपको करोगे। उस सब परम माधु गोस्वामी महाराज कहते थे, करते थे ऐसा, बड़ा बड़ा उत्सव आदि ये इनके लिए संभव है, श्रीधर गोस्वामी महाराज ने बताया ये इनके लिए संभव है। ये बड़े बड़े उद्यम करने जाओ तो आपका भगवत भक्ति रास हो जाएगी, जहां में उद्यम ज्यादा लगे, उद्यम तो जरूरी है, उत्साह निश्चय तो है ही है, इस कन्फ्यूशन में ना पड़े, उत्साह निश्चय तो उत्साह जरूरी है, हम भजन करेंगे, सेवा करेंगे,
सब वाणी से सब करें, लेकिन बड़े बड़े उत्सव आदि इसमें जो कंटेमिनेशन जो हंगामा है ये संभालने के लिए आपका अंदर में अगर इतना भजन का पावर है तो कर लो, नहीं है तो करना जरूरी है। इसीलिए बड़े बड़े भावारंभ महारंभादि क्रिया का उद्यम में भक्ति का ह्रास हो सकता है, ये सब विचार हमने दिखाया। लेकिन प्रभुपाद का समय में प्रभुपाद का जो विचार है ये अलौकिक विचार है। अगर कोई व्यक्ति भक्ति करने के लिए कोई बच्चा आया मठ में, पहले प्रभुपाद देखते थे, इसका बाद बहुत दिन बाद उसको हरिनाम देते थे, और कभी कभी ऐसा भी हुआ देखा गया, जैसे हमने उदाहरण दिया केशव प्रभु का पिताजी बीड़ी पीते थे, इन्होंने रो रो कर बोला अगर बीड़ी पीना मेरा भजन का खिलाफ है तो हम अभी छोड़ दें, हम नहीं खाएंगे, हम फेंक दिया, लेकिन फिर भी सेवक उसको उसका नाम लिखने के लिए तैयार नहीं था कि पोपा के पास ये हरिनाम लेने का लायक है। लेकिन पोपा जी ने बताया प्रभु इसको अंदर आने दो, हम इसको हरिनाम देंगे। तो ये सब अलौकिक विचार है, ये सब अलौकिक विचार है। आप किन लोगों का अंतर्दृष्टि है, लेकिन कोई आदमी अगर कुत्ता बिल्ली का माफिक शिष्यों का पैदा करे ये तो समाज में हंगामा फैल जाएगा, जिसका बारे में भक्ति मंत्र अभी थोड़ी देर पहले बताया। थोड़ी ही देर पहले भक्ति मंत्र जी ने बताया शुद्ध भक्ति में जो लोगों का श्रद्धा का उदय आज तक हुआ नहीं, ऐसा माफिक लोगों को शिष्य नहीं बनाना, अगर करने जाओ तो भक्ति संगम भक्ति संप्रदाय में हंगामा मच जाएगा, दूषित हो जाएगा पूरा लाइन। ये हमने पहले ही बताया। भक्ति बहिर्मुख जो किताब है, जैसे मायावादी किताब पढ़ना नहीं है, लेकिन अगर गुरु वैष्णव के कृपा के द्वारा मेरे को अगर मायावाद खंडन करना है तो इसीलिए मैं क्या किया, परम किशोर कुशी महाराज जैसा किया जो मायावादी किताब को छानबीन करके पढ़ाई करके उसका अंदर से जो पॉइंट्स है इसको उठाकर मायावादी का जो मूल घाटी है उसको खत्म करो, ये संभव है। तो इसीलिए केशव गोस्वामी महाराज मायावाद किताब पढ़ा, मैंने भी पढ़ा इच्छा करके, क्यों जाति की इन लोग का लुप सोल कहाँ कहाँ इन लोगों का पॉइंट है वहां अक्रम उसको सिद्धांतों को काटना है। तो भक्ति बहिर्मुख जो किताब है मायावादी किताब आदि ये सब को अंश अभ्यास व्याख्या कभी नहीं करना, शुद्ध भक्ति का रास्ते में जो सब किताब है। अभी तो ऐसा हालत हो गया श्रीला सच्चिदानंद भक्ति में ठाकुर का उपदेशामृतो मनोशिक्षा, रघुनाथ दास गोसाई का मनोशिक्षा, नामाष्टकम आदि जैव धर्म भक्ति में ठाकुर लिखा गया जैव धर्म, ये सब बंद कर दिया, पराई बंद कर दिया, चैतन्य शिक्षा मृतो महाप्रभु शिक्षा ये सब किताब पढ़ने का दरकार नहीं, जगदानंद प्रेम विवर्तो ये सब उठा के फेंक दिया। अब बोलो आप उज्जवल निर्मणि पढ़ो, रस का किताब पढ़ो, यही आजकल का विचार है। तो भक्ति बहिर्मुख किताब का आंशिक अभ्यास व व्याख्या ये करना उचित नहीं है। शुद्ध भक्ति मार्ग में जे सब जैव धर्म आदि किताब आदि है, शुद्ध भक्ति
शुद्ध भक्ति का बारे में, शुद्ध भक्ति का बारे में जिस सब किताब का अंदर में उपदेश है, व्याख्या है, ये सब किताब को देखना। बाकी श्रुति शिति पुराण आदि पांचरात्रि विधि बिना ऐकांत के हरेर भक्ति उत्पात ही विकल्पते है। ये मीमांसा हमने किया। यहां दूसरा एक पॉइंट आता है, तत्त कर्म प्रवर्तनात्, इस विषय पर तत्त कर्म प्रवर्तनात्, इस विषय पर चर्चा करते हुए हमने ये बताया कि अन्वय और व्यतिरेक दोनों रूप से तत्त कर्म प्रवर्तनात्, तत्त कर्म प्रवर्तनात् जो ये जो विचार है ये आपको अन्वय और व्यतिरिक दोनों, एक है पॉजिटिव सब करना है और नेगेटिव चीज को बाहर फेंकना है। तो ये विचार करते हुए हमने बहुत सारे आपको दिखाया विचार। भक्ति बहिर्मुख जो किताब, जो किताब पढ़ने से, जो किताब पढ़ने से आपका भक्ति बढ़ नहीं सकता, उल्टा हो सकता। भक्ति बहिर्मुख किताब पढ़ना सख्त माना है, जैसे मायावाद वेदांतो शरीरक भाष्यो आदि सहजिया का द्वारा टीका टिप्पणी ये सब सारे पढ़ना निषेध है, सारे पढ़ना निषेध है। यहाँ तक कि श्रील प्रभुपाद जी ने, यहाँ तक कि श्रील प्रभुपाद जी ने बताया, किसी ने पूछा हम महाभारत पढ़े, प्रभुपाद बोले देखो महाभारत तो जय ग्रंथ है, लेकिन आप अगर महाभारत पढ़ने जाओ अपने आप तो आपका उल्टा हो सकता है, क्योंकि आप समझोगे नहीं, अब समझोगे नहीं ना, इसीलिए उल्टा हो जाएगा। इससे अच्छा है आप चैतन्य भागवत चैतन्य चैतन्यमित पढ़ो, क्योंकि ये सब किताब पढ़ने जाओगे तो आपका तो उतना आपका विचार बना नहीं हृदय में, तो उल्टा हो सकता है। महाभारत पढ़ के आप भक्ति का जो रास्ते हैं वहां से भटक जाओगे, क्योंकि आप समझ नहीं पाओगे महाभारत में क्यों है ऐसा है। जब भी हम जानते हैं महाभारत जय ग्रंथ है, इसमें कोई नुकसान नहीं हो सकता, फिर भी बहुत आदमी मेटेरियल विचार है, महाभारत में जो सब कहानी है वो सब सुनकर हरी राम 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 ये सब कर रहे हैं, छी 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 ऐसा बोलेगा। जैसे वेदोव्यास के द्वारा बच्चा पैदा होना, जो वेदोव्यास भगवान है, आदमी तो सोचेगा नहीं, उल्टा सोचेगा, उल्टा हो जाएगा ना, सत्यानाश हो जाएगा, बड़ा भारी सत्यानाश हो जाएगा। भक्तिविनोद ठाकुर जी ने तो यहां तक भी बताया, शिला सच्चिदानंद भक्तिविनोद ठाकुर जी ने यहां तक भी बताया कि देखो अभी चैतन्य चरितामृत तो पाठ करने मत जाओ, कि समझोगे नहीं आप चैतन्य चरितामृत तो पाठ करने जाओ तो उल्टा हो सकता है, इसीलिए चैतन्य भागवत पाठ करो, भक्तिविनोद ठाकुर जी ने यह बताया। आप चैतन्य चैतन्य तो छोड़कर चैतन्य भागवत पाठ करो, क्यों चैतन्य चैतन्य तो के जो मसला है अंदर में विचार है ये आप समझोगे नहीं, उल्टा हो सकता है। इसीलिए भक्ति बहिर्मुख ग्रंथ समूह आंशिक अभ्यास व व्याख्या नहीं करना है। शुद्ध भक्ति ग्रंथों में जो सब विचार है, उपदेश है, ये सब सुनना और ये सब वेद स्थिति पुराण पंचरत्व महाजन गानों का मीमांसा ग्रंथों पाठ करना, जिसमें शुद्ध भक्ति के बारे में जानकारी मिल सके। दूसरा मत का किसी ने बताया, महाराज हम रामानुजाचार्यों का वेदांत पाठ करें, हम क्या करें, रामानुजाचार्यों का वेदांत पाठ करें, पाठ करें। हम बोला देखो आप पाठ करोगे, लेकिन विचार ये है
अपना संप्रदाय का जो मत है, ध्यान दे, हम निंदा नहीं कर रहा है, विचार बता रहे, अपना ही संप्रदाय का जो निष्ठा है, जो विचार है, इसी को अपनाने से आपका बड़ा बड़ी सुविधा हो सकता। इस बारे में बताया था, अपना अपना जो संप्रदाय, अपना जो मतगोष्ठी, ये रहने से अच्छा है। अगर दूसरे का मत को आप ग्रहण करने जाओ तो अपना संप्रदाय का जो रास्ता है, ट्रैक है, उससे आप भटक जाओगे। जब भी रमणाचार्य जी कभी शुद्ध भक्ति के खिलाफ कुछ बताया नहीं है, शुद्धाद्वैतवाद, बहुत सारे विचार है, शुद्धाद्वैतवाद, द्वैताद्वैतवाद है, केवलाद्वैतवाद, बहुत सारे विचार है, लेकिन सजाति राशय स्निग्धे साधु संगो सतोवर, ये बात को कभी भूलना नहीं, ये बात को कभी भूलना नहीं। इसलिए रूप गोस्वामी पाद जी का कहना है, रूप गोस्वामी पाद जी कह रहे हैं, सजाति राशय स्निग्धे साधु संगो सतोवर, सजाति राशय जिसका आशय चित्त वृत्ति एक है, जिसका अंदर में जो चित्तवृत्ति जो है वो सजाति राशय, एक किस्म का सजाति राशय, इसका चित्तवृत्ति एक है, अस्निग्ध है, कोई उठपटांग नहीं है, अन्न विलास आदि नहीं है, सो सजाति। श्री रूप गोस्वामी पाद जी ने कह रहे हैं, इट इज फार बेटर, इट इज फार बेटर टू गेट द एसोसिएशन साधु संघ फ्रॉम योर ओन संप्रदाय, आपका ओन, आपका आपका अपना संप्रदाय में, आपका अपना संप्रदाय में आपसे ऊंचा विचार वाले किसी साधु का संग कर लो, बहुत ऊंचा, बहुत ऊंचा परम, ऐसा संग नहीं करना, क्यों, बहुत ऊंचा परमहंस तो आप समझोगे नहीं, उल्टा हो जाएगा। तो संग करने का भी विषय में हमने बताया था, अकॉर्डिंग टू ओन पोजीशन, आपका स्थिति कहाँ है, आपका स्थिति जो है वर्तमान स्थिति कहाँ तक है, इसका ऊपर का संग आप करना चेष्टा करें, क्योंकि स्वजाति राशय स्निग्ध, स्वजातियों एक ही गौड़ीय संप्रदाय का, सरस्वत गौड़ीय संप्रदाय का, स्वजाति आशय आशय सेम है, ये भी भजन करने वाले बहुत सुंदर साधु हैं, संत महात्मा, सजाति रास स्निग्ध स्निग्ध है, गुरु जी का आचार आदर्श को पूरा सर्वांगीण रूप में अपना जिंदगी में गोहन किया, ये स्निग्ध है, सजाति रास स्निग्ध, ऐसा मापिक अगर साधु संगो आपको मिले तो, ऐसा मापिक अगर साधु संगो आपको मिले, then you can get bumper success, sajati rasa snigde sadhu sango satobare। तो भक्तिमूर्ति ठाकुर का कहना है, भक्ति बहिर्मुख ग्रंथ समूह का पाठ नहीं करना, दूसरे का विचार को करने जाओ तो वो भी मुश्किल हो सकता है, ग्रहण नहीं कर पाओगे, इसका ग्रंथ का अभ्यास, इसका मत का ग्रहण करना आपके लिए खतरा, खतरे से खाली नहीं है, उल्टा हो सकता है, ये उल्टा हो सकता है, इसीलिए बड़ा मुश्किल है। दूसरा जैसे रामानुजाचार्य का वेदांत तो है, ये विचार में थोड़ा विचार अलग है, और जीव गोस्वामी पाद जो अचिंत अभिधवेद जो विचार बताया, जो महाप्रभु जी ने जो दिखाया हमको, ये थोड़ा सा अलग है। तो दूसरे का जो मत है आजकल तो उल्टा हो गया, आजकल तो ऐसा हो गया किसी को कोई पता नहीं है। सबसे बड़ा दुख की बात यह है, सबसे बड़ा दुख की बात यह है, किसी का अंदर में
कोई विचार ही नहीं है जे ये कौन स्थिति है, जो साधु का हरिकथा सुनने के लिए मैं जा रहा हूं ये किस स्थिति में है, किस स्थिति में है इसका कोई पता नहीं। लेकिन बरसाना से एक बाबा आए, मैं बाबा का कुछ नहीं कह रहा हूं, बाबा को कुछ कहने का मेरा अधिकार नहीं है, लेकिन मेरा संप्रदाय का बारे में थोड़ा कहने का अधिकार बड़े बड़े गुरु वर्गों ने हमको दिया है, थोड़ा बहुत विचार करने के लिए, सेवा करने के लिए, सांप्रदायिक सेवा लायक संत गोस्वामी महाराज आदि, इसीलिए कह रहा हूं, नहीं तो कहने का हक नहीं है मेरा। ये लोग बताया, देखो अगर किसी का अंदर में भक्ति भक्त तो भगवान का पहचान ही नहीं है, ये गौड़ी संप्रदाय में भक्ति भक्त भगवान का कोई पहचान ही नहीं है। ये लोग बरसाना से एक नाम कमाया बाबा, नाम कमाया एक बाबा बड़ा, कैसे नाम कमाया वो ही जाने, हम नहीं जानता, कुछ बोलना भी नहीं चाहता, लेकिन पोपात का विचार का अनुसार अगर चलो तो पोपात आपको बता देगा क्या सच्चा है क्या झूठा है, मैं बोलना नहीं चाहता, मैं बोलना नहीं चाहता, बहुत सारे चीज है हम किसी का बारे में बोलना नहीं चाहता। हैरान की बात है, बरसाना से बाबा आया है, नंदगांव से एक बाबा हमको दुख के मारे बड़ा दुखी होकर भक्तों का माध्यम में मेरा कांटेक्ट किया और हमको दुख हमको अपना कष्ट बताया कि ये बाबा जो है बरसाना का, ये बाबा बोला रूप गोस्वामी पाद का विवाह हुआ था, ऐसा बोला, बीबी बच्चा है, हमें कौन बोला, भले ये बोल रहा है तो ये तो ना, ये तो नाम कमाया बाबा। आजकल को दुनिया में एडवर्टाइजमेंट का एक दुनिया है, आजकल तो देखो बुरा नहीं मानना, बुरा नहीं मानना, आजकल का जमाना एडवर्टाइजमेंट का है, चाहे कोई सामान में कुछ नहीं है, जो सामान आप खरीदने के लिए जा रहे हो खोखला है, जो मशीन खरीदने के जा रहे हो, कुछ चीज खरीदने के जा रहा सब खोखला है, अंदर में कुछ नहीं है, फिर भी एडवर्टाइजमेंट है तो सब कुछ है, तो इसका नाम है। लेकिन पोपात का विचार का आधार पर चलो तो आपको कुछ फर्क पड़ेगा, आपको महसूस होगा। जैसे एक बड़ा साधु का बारे में हम बताएंगे, कोई निंदा चुकली करने के लिए नहीं बता रहा है, ये बात को हमने उठाया है। पोपा जी ने गोविंद कुंड में गया भक्तों लोगों का साथ, और जाने का साथ साथ चारों ओर खबर फैल गया, एक मनोहर दास बाबा जी महाराज बोल के बड़ा अच्छा खासा संत है, हमारा सरस्वत गौड़ी संप्रदाय है नहीं, लेकिन अच्छा खासा संत है, बहुत अच्छा संत है, इन्होंने बाहर निकल के आए, प्रभुपाद को दंडवत किए, प्रभुपाद भी है उसका सम्मान किया, फिर आपस में तो चर्चा किया भजन का बारे में, कैसे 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 आना पड़ा, कैसे कैसे भजन कर रहे हो आप, भजन का मसला सुना है प्रभुपाद, सुनने का बाद प्रभुपाद प्रशंसा किया, अच्छा है अच्छा है, कुरा शास्त्रों का चर्चा किया, अच्छा है, फिर आगे चलना शुरू कर दे प्रभुपाद, आगे परिक्रमा आदि कर रहे हैं। तो किसी भक्तों ने बड़ा इंटेलिजेंट पंडित व्यक्ति प्रभुपाद जी को बताया है, प्रभुपाद एक सवाल पूछे, बोले क्या सवाल, बोले ये जो महात्मा आपने मिला है क्या अच्छा महात्मा है, ये सिद्ध महात्मा है क्या, प्रभुपाद को पूछा, प्रभुपाद जी की सिद्ध महात्मा है क्या, प्रभुपाद जी ने बताया देखिए ये संत अच्छा है, इसका भजन का जो प्रोसीड्यूर है, द वे ही इज डूइंग भजन इज अप्रोप्रिएट, ग्रेजुअली ये चल रहा है ठीक है, लेकिन सिद्धो नहीं है, ये सिद्धो नहीं है, लेकिन भजन ठीक है, भजन ठीक कर रहा है। तो देखो देखो क्या बात है, हैरान की बात है, पूरा दुनिया बोल रहा है कि ये सिद्ध महात्मा है, लेकिन पोपात कर रहे हैं ये अच्छा खासा संत है,
अच्छा संत है, भजन ठीक सही कर रहा है, लेकिन ये सिद्ध नहीं है। अब हम बरसाना वाला बाबा के बारे में तो कुछ बोलना नहीं चाह, सबको के चरण में मेरा दंडवत नती है। जो लोग हरि कथा सुनता है सबको के चरण में मैं दंडवत करता हूं। ये नियम है मेरा हरि कथा बोलने का, पहले बाद ये नियम है मेरा, चिट्ठी में हर वक्त मेरा नियम है सबको को दंडवत करो पहले। ये गुरुजी से सीखा है, गोपाल से सीखा है। कहने का मतलब है अब ये बाबा आया इसका क्या कसूर है, लेकिन इसका बारे में नंदगांव से मेरा पास खबर आया, बाबा विचार करो। ये बाबा कह रहा है कि रूप गोस्वामी के पास शादीशुदा है। हम बोले कौन बोला है, कौन बोला है? बोले ये बोल रहा है, हम क्या करें, इसका तो नाम है, मेरा तो कोई नाम नहीं है, मैं सिद्ध नहीं हूं ना, मैं तो ऐसा ही बोल दिया, क्या करें। फिर गौड़िया मठ का, हमारा सरस्वत गौड़िया मठ का जितना सारे कचरा है सब, वो कचरा जो है इसका दर्शन के लिए गया, ढोंक लगाने के लिए गया। सोचो क्या बात है, जबकि हमारा संप्रदाय में शुद्ध भक्ति का कोई चर्चा हो, अगर चर्चा हो, ये गुंडा लगा देता है, बदमाशी करता है, चुकलीबाजी करता है, ये खत्म करना चाहता है साधु को, और वो उल्टा हमारे ही संप्रदाय में शुद्ध भक्ति के बारे में चर्चा हो रहा है, वो नहीं आएगा, सुनेगा नहीं, वो ये बाबा का साथ दर्शन करने के लिए, वो जगह प्रसाद पाने के लिए सब गया। आई बात समझ में? ये सब हालत है। गौड़ीय संप्रदाय का साथ जिसका कोई तालुकत है नहीं, ध्यान दे इस मेरा बात को, मेरा विनती है, ये सब आप लोगों का चरण में कहां तक जाए। मैं हमारा गौड़ीय संप्रदाय के साथ कोई तालुकात है नहीं, पूरा रामानंदी संप्रदाय, रामानंदी संप्रदाय मतलब रामानुज संप्रदाय नहीं है, रामानंदी संप्रदाय मतलब है रामानुज संप्रदाय नहीं है, क्योंकि रामानुज संप्रदाय में जो भजन का जो टर्केट है, गोल है, ये लोग का एक नहीं है, पूरा अलग है, लेकिन थोड़ा लिंक बचा के रखा है ये लोग बोल रहे। रामानंद जी ये रामानंदी संप्रदाय का इसका प्रवर्तन की है, इसका साथ रामानुज संप्रदाय का डायरेक्ट कोई ऐसा कोई लिंक नहीं है ज्यादा, लेकिन ये लोग भागवत कथा कर रहे हैं, गोपी गीता कर रहे हैं। एक हरिद्वार से एक बाबा आया, रामायण पाठ करता है, नाम बोलना जरूरी है नहीं, रामायण पाठ का इसका संप्रदाय में राम भजन करता है, ये गोपी गीता पाठ करने के लिए आया, लाखों लाखों आदमी वहां पहुंचा, लाखों मतलब कहने का मतलब है लाखों लाखों कहां, हजार हजार आदमी वहां पहुंचा, लाखों लाखों आदमी इंटरनेट में देखे क्या कर रहा है वही जाने, ऐसा हालत है। पहला क्वेश्चन है इसका जो इष्टदेव है, इष्टदेव का कृपा का अनुसार वो भजन कर सकता है अपना अपना संप्रदाय में। इसका इष्टदेव राम है, ये कैसे भगवान श्री कृष्ण का रस तत्व के बारे में जानकारी ले ले? हाँ, मुखस्त कर सकता है दो चार बातें, हैरान की बात है। हमारा संप्रदाय के साथ उसका कोई लिंक नहीं है, वो गलती से भी कोई गौड़िया मठ का बात उठाता नहीं है, गलती से भी भक्तिविनोद ठाकुर का बात उठाता नहीं है, प्रभुपाद का बात तो दूर की बात है, वो सोचता है कि दुश्मन है, प्रभुपाद दुश्मन है, लेकिन ये अपना हरि कथा में भागवत कथा में दुनिया भर का कचड़ा कहां कहां का उल्टा पलटा सब फालतू भक्ति का उदाहरण, संतों का उदाहरण देखे, बोले ये साधु है, कोई बीड़ी पीता साधु, कोई गांजा पीता साधु, कोई क्या करने वाला साधु, ये सब दुनिया का कचरा, कानपुर का इधर उधर सब क्या हुआ, ये सब उठा के ये सब हरि कथा में बोलते रहते हैं, और ये लोग सुनने के लिए जा रहा है, कितना बड़ा गधा है, कितना बड़ा उल्लू का पट्टा है, ये लोग जा रहा है सुनने।
इसका इष्टदेव तो अलग है, वो क्या समझेगा भगवान के बारे में, इसको मंत्र नहीं मिला है, बेसिक कंसेप्शन नहीं है किसी का, लेकिन जा रहा है आदमी। ये मेरा संप्रदाय कहा। सो भक्ति बहिर्मुख है, गलती से भी ये लोग गौरी अमठ का विचार नहीं हुआ। हाँ, चैतन्य महाप्रभु का दो एक श्लोक बता देता है इच्छा करके, जैसे कि आदमी भ्रमित हो जाए। तो ये तो गौरंग महाप्रभु को मानता है महाराज, बोला मानता तो है लेकिन ऐसा ही मानता है, महाप्रभु को एक एक ऑर्डिनरी साधु मानता है, आदमी मानता है, भगवान सच्चिदानंद विग्रह भगवान है ये नहीं मानता, बस ये मानता है एक साधु है चैतन्य महाप्रभु का। गोरखपुर से कितना सारे चैतन्य महाप्रभु का किताब निकालता है, क्या वो सब पढ़ के आपका भक्ति हो जाएगा, क्या भक्ति हो जाएगा क्या, आप बताओ मेरे को। तो भक्तिमय ठाकुर जी ने बहुत सारी चीजें ऐसा बताए। रामानुजाजू का वेदांतों में विचार अलग है, अचिंत भेदाभेद विचार हमारा जो जो गोविंद वाष्य है बलदेव विद्याभूषण के द्वारा रचित है, गोविंद वाष्य है, इसका विचार अलग है, रामानुजाजू का विचार अलग है, आई बात समझ में। लेकिन आदमी भ्रमित हो जाता है, कहाँ जाए, क्या करे, नहीं करे। सो भक्ति बहिर्मुख किताबें नहीं पढ़ना, उसका पार्शियल डिस्कशन बा अभ्यास नहीं करना। शुद्ध भक्ति का जो ऑथेंटिक ग्रंथ है, जो आपका गुरुवर्गों ने, गुरुजी ने बताया, किसी बाहर का आदमी बताए ये किताब पढ़ो, ऐसा नहीं पढ़ना। आ कोई सहज या गुरु आपका जिंदगी में है, वो अगर बोले हाँ महाराज एक काम करो उपदेशामृत, ये तो बच्चा का किताब है, शिक्षामृत, शिक्षा स्टकअप और ये जो उपदेशामृत मनोशिक है बच्चा का, कि जगदान प्रेम विवर्त, इसे पढ़ने का दरकार है। तो ये सहजिया गुरु को त्याग कर दो, ये सहजिया गुरु को देन एंड देय त्याग करने का विधान है। क्यों? आपको उल्टा रास्ता में ले जाना चाहता है अपना प्रतिष्ठा के लिए। तो जैव धर्म, उपदेशामृत, शिक्षाष्टक, मनशिक्षा, महाप्रभु चैतन्य शिक्षामृत, महाप्रभु शिक्षा, ये सब जरूरी है। लेकिन आपका सहजिया गुरु जिसको रस तत्व प्राप्त करने के लिए आप जिसका चरण को दबाया था, वो आपका आज फांसी का फंदा बन गया। क्यों? आप भक्ति मार्ग पे सत्वना सबका हो गया, अब कभी भी कुछ नहीं होने है, अभी कभी भी कुछ नहीं होना है। अगर आप दीक्षा नहीं लेते फिर भी कोई अपॉर्चुनिटी सुजोग था, लेकिन आपने उल्टा रास्ता गया, बहुत मुश्किल, विश्वास किया। हाँ, उसको छोड़कर फिर भगवान के चरण में रोना धोना करे, हमको सदगुरु मिला दो, आपको अगर मिले तो अलग बात है, उसको ही पकड़ के रखे तो अनंत काल नरक का रास्ता खुल जाएगा। भक्तों तो कह रहे हैं अगर दूसरे का मत का, अगर दूसरे का जो विचार है, दूसरा मत, दूसरे संप्रदाय का जो विचार है, ये मत को उठाकर सिर्फ तर्क करना उचित नहीं है, जैसे राधा कुंड में एक बाबाजी था, बड़ा गोसाई, राधा कुंड का गोसाई, पूरा पृथ्वी में नाम कमा लिया, हर जगत को नरक का रास्ता दिखाया। इन्होंने गौड़ीय मठ से कितना आदमी वहां चला गया, बहुत सारे आदमी गौड़ीय मठ से वहां चला गया, और जल्दी जल्दी गोपी बन जाएगा, मंजरी बन जाएगा, इसीलिए गया है। छोटे छोटे मामले लेकर तर्क झगड़ा शुरू कर दिया, छोटा छोटा मामला,
इसी का ऊपर तर्क झगड़ा शुरू कर दिया। एक कह रहे हैं गौड़िया मठ में जनुई दे देता है, ये बदमाश है गौड़िया मठ, ये जनुई जनुई दे देता है गौड़िया मठ में, है क्या बात है। हमारा एक महाराज जी ने बोला, महाराज ठीक है गौड़िया मठ पर तो जनुई जनुई देता है, तो वर्णाश्रम धर्मों का अंदर का विचार है, तो आपका संप्रदाय में जो आने का साथ साथ उठका टट्टी पेशाब आपका कपड़े में लगा हुआ है, उसको जो आप गोपी बनाने के लिए आप मंजरी गोपी का उपासना दे देते हो, कि ये गलती ज्यादा है कि जनुई देना ज्यादा गलती है, कौन सी बताओ। वो सेटअप हो गया। हमने अब कितना प्रतिवाद किया किताब का साथ प्रवचन में, वो लोग बोले गोरी मठ से लाल कपड़ा कहां से आ गया, छागल कुत्ता का माफी, ट्रेन के अंदर में मैं बैठा हुआ ऊपर, अरे छागल कुत्ता का माफी, एक गधा शाहजिया गधा, ये किसी आम आदमी को भड़का रहे है, बोल रहे है ये गौड़िया मठ में लाल कपड़ा, ये सब बेकार है, ये सब भजन नहीं करता, ये सब लोग ये सब बेकार है, कहां से लाल कपड़ा मिला ये सब। तो हम बोले ये क्या बात है, ये सब बोल रहे है, अगर इसका साथ बहस करने जाए तो कोई फायदा नहीं, क्योंकि गाधा है, इलिटरेट है, ये इलिटरेट है, गाधा है। तो ये गाधा जो अब थोड़ा बाथरूम फाथरूम इधर उधर गया, खाने पीने का भूख तो बहुत लगता है ना गाधा का, वो बाहर गया, तो हमने जेंटलमैन को चुपके से हम बोला को लिंक दे दिया, महाराज आपके काम करो, आप एक काम करो, ये जो बोल रहा है ना ये तो बोला है, वो तो निंदा कर रहा है, लेकिन आप ये गौरिया मठ का दो चार बातें अब सुन के देखना कौन सच्चा है झूठा है। अरे ये सहजिया को बोलने जाए तो समझेगा नहीं, और राधा कुंड में जितना सारे सहजिया बाबा जी है उसको अगर बोले महाराज उपदेशामृतों में जो पहला श्लोक है, हमने बोला महाराज उपदेशामृतों में जो पहला श्लोक है आपका, उसका कहाँ है। हमने अगर किसी बाबा जी को राधा कुंड का बाबा जी को पूछे आराम से, महाराज जी क्षमा करना आप ये बताना उपदेशामृतों में रूप गोस्वामी पाद का पहला श्लोक क्या है, बोले महाराज बाचो बेगम मनसह क्रोध बेगम जीव बेगम उदरपस्थ बेगम एतान बेगानो जो विषहेत धीर सर्वाम अपीमम पृथ्वीम सशिषा। तो हम बोला महाराज ये जो बाचो बेगम मनसह क्रोध बेगम जीवा बेगम, इसका अंदर में तो छुपा हुआ है संन्यास व्रत, वो कैसे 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 लिखा हुआ है आपने बना के बता, नहीं इसका अंदर में तो खुला खुला, क्योंकि संन्यास का बारे में जो विचार है वो क्या है, काय मन वाक्यों के द्वारा भगवत चरण में शरणापत्ति सेवा का भाव रखना, काय मन और वाक को पनिशमेंट देना, पनिशमेंट मतलब ध्यान दे इस बात पर, काय मन और वाक को काय मन वाक वो जो है ये काय मन और वाक इनको पनिशमेंट देना। पनिशमेंट का मतलब क्या है, डोंट अलाउ देम डोंट अलाउ देम इन मटेरियल एंजॉयमेंट। जड़ जगत का कोई विषय पर ये लोगों को अतः ये जो माइंड काय मन वाक इसको एकदम समाहित रूप में भगवान का सेवा में लगा के रखना, इसका नाम है पनिशमेंट देना, ये तिरंडी संन्यास का विषय है। तो ये तो रूप गोस्वामी पाद पहले ही, ये रूप गोस्वामी पाद पहले ही, ये जो रूप गोस्वामी पाद जी पहले ही
ये जो रूप गोस्वामी पाद जी पहले ही बाचो बेगम मनसह क्रोध बेगम जीवा बेगम उदरपस्त बेगम, ये जो विषय है इसका बारे में बता दिया। तो ये उपदेशामृतों का पहला श्लोक में ही संन्यास का अप्रूवल, बिना संन्यास आप कैसे परमंश हो जाओगे। ध्यान दे इस बात पर, बिना संन्यास व्रतो पालन, बिना संन्यास व्रतो पालन हाउ यू कैन बिकम परमंश, कैसे हो सकता। मतलब ये है, ये परमंश बेस अगर हमारा गौड़ीय मठ में भी है, इसका अंदर में विचार है। पोपा जी बताया हमारा अंदर में जो सादा बेस लेता है परमंश बेस, ये लोग भी ध्यान रखे, ये लोग भी ध्यान रखे, ये लोग संन्यास है। बाहर में सादा बेस है ओके, भजन निष्ठा का बेस है और संन्यास वेद प्रचार का। तो संन्यास में और ज्यादा बढ़कर विचार ये है, मायावादी लोग, ये तो मायावादी है, असहजिया लोग बोलता है संन्यास लेके मैं तिरन्नी संन्यास स्वामी। बोले महाराज ऐसा विचार नहीं है, तिरन्नी संन्यास का अंदर में दैन्य है, मतलब मैं अभी तक भी वर्णाश्रम का अंदर बैठा हूं, अभी ऊपर नहीं जा पाया। ये लोग उल्टा बताता है, ये लोग बोलता है तिरंडी संन्यास लेके मैं तिरंडी स्वामी है सब, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है विचार। पोपा जी ने संन्यास लेकर हमारा गुरु वर्गो केशव गोस्वामी श्रीधर गोस्वामी गोस्वामी महाराज, ये लोग संन्यास लेके ये विचार बताना चाह दुनिया को, जब हमारा अभी परमंश कहाँ का, परमंश स्टेज कहाँ का है, हाय हाय वहाँ कब जाएंगे हम, इच्छा करके दैन्य है, इच्छा करके हम लोग वर्णाश्रम धर्म का अंदर है, इच्छा करके। जबकि असली विचार ये है, हमारा जो गुरुवर्ग है पोपात भक्तिविनोद ठाकुर पोपात से लेकर के सुख सीमा सिद्धुर दे ऑल भक्ति पुरी के श्री महाराज, दे ऑल आर परमंश, ये लोग परमंश है। लेकिन बाहरी विचार में दैन्य प्रकाश करने के लिए संन्यास रखा है, इच्छा करके रखा है, इच्छा करके ही रखा है। लेकिन सहजिया संप्रदाय मायावाद सहजिया संप्रदाय राधा कुंड में गौड़िया मठ का खिलाफ ये सब बताते हैं। एबीसी वो लोग एबीसी भजन का कुछ नहीं जानता, लेकिन ऐसा बोल रहा है। तो फिर भक्ति बहिर्मुख संप्रदाय, भक्ति बहिर्मुख ग्रंथ, भक्ति बहिर्मुख गौड़िया मठ के साथ चुकली करने वाले, निंदा करने वाले, किसी का साथ आपका संग करना उचित नहीं है। अगर सजाति राश स्निग्धे साधु संग सतु बरे, ये विचार अगर आप समझे हो, समझ गया, तो आपका उचित है अपने ही संप्रदाय में, अपने ही संप्रदाय में कोई ऊंचा, अपने ही संप्रदाय में कुछ ऊंचा संत का संग करना। क्यों? इसमें आपका अच्छा है, क्योंकि आशा सजाति राशय स्निग्धे, इसका आशय एक है, आपका टारगेट है ये गौरंग महाप्रभु का अनुगत में धीरे धीरे आगे चलो। स्निग्ध है गुरु जी का, सदगुरु का आदेश निर्देश सिद्धांत विचार आचरण अपना जिंदगी में पूरा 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 संपूर्ण रूप से ग्रहण कर पाया, अपना जिंदगी में संपूर्ण रूप से हमारा सदगुरु का जो आचार आदर्श सिद्धांत भावना ये सब अपना जिंदगी में जो शिष्य ले पाया, इसका नाम है स्निग्ध। इसका बारे में काल और चर्चा करेंगे हम। हर आदमी स्निग्ध शिष्य नहीं हो सकता, किसी को आचार्य बना के गया इसका मतलब ये नहीं कि वो गुरु जी का बराबर हो गया, प्रमाण करना पड़ेगा ना। गुरु जी का विचार इसका अंदर में नहीं आया, गुरु जी का आचरण आदर्श कुछ नहीं दिखा पड़ा, कुछ नहीं, ओनली पेपर में लिखा हुआ है ही इज एन आचार्य, नेक्स्ट आचार्य पेपर में, जैसे पेपर मैरिज होता है ना, बाहर का आदमी इंडिया का सिटीजन लेने के लिए, यहाँ का आदमी बाहर का सिटीजन लेने के लिए
इच्छा करके पेपर मैरिज करता है कोई लेडी का साथ, इच्छा करके पेपर मैरिज, फॉल्स मैरिज, ऐसा है, ऐसा ही हालत है। शुद्ध भक्ति के साथ इसका कोई ताल्लुकात है नहीं, लेकिन तमाम दुनिया उल्टा रास्ता चल रहे हैं। महाजनो जैनो गतो सपंथा, दूसरे का मत अवलंबन करने जाओ तो आप आए तो आप तो गिर जाओगे, क्यों आप समझ नहीं पाओगे, समझ नहीं पाओगे। जो अपना संप्रदाय का विचार को ग्रहण नहीं कर सकता, ही इज ए फॉलन सोल। ध्यान दे इस बात पर, मैं ज्यादा नहीं बताना चाहता हूं। ही हु कैन नॉट एक्सेप्ट द एग्जैक्ट विचार ऑफ आवर संप्रदाय, सांप्रदायिक विचार, ही इज ए फॉलन सोल। चाहे वो आचार्य एक नया नियम बनाया, एक नियम रास्ता खोलने का प्रयास किया, भक्तिवेन ठाकुर जी ने बताया, पहले हम बताए दो सप्ताह पहले, जो नया संप्रदाय के इन्हें प्रवर्तन किया, ये भी पानी में जाएगा, नरक में जाए, ये भी जाएगा, वो ज्यादा दिन तक नहीं चले। नया मत को प्रचार करने का जो साहस जिस आचार्यों का अंदर में है, वो दे आर ऑल फॉलन सोल, 100% दे आर ऑल फॉलन सोल। जो नया मत गुरु वैष्णव संप्रदाय का मत को नहीं ग्रहण किया, एक नया सा मत खोल दिया, हम वैशासन में बैठ के प्रतिज्ञा करके बोल रहे हैं, ये लोग फॉलन सोल है। चाहे कुछ भी नाम कमाया, चाहे कितना भी टाइटल, 1 किलोमीटर टाइटल ले लिया, फिर भी ये फॉलन सोल है। मैं ज्यादा कुछ बताना नहीं चाहता हूं। इच्छा है तो इस सिद्धांतों को निष्ठा का साथ ग्रहण करो, नहीं तो छोड़ो। ग्रहण करने की हिम्मत हर कोई का अंदर नहीं हो सकता, संभव नहीं है। तो सजाति राशो स्निग्धे, अपना ही संप्रदाय के अंदर में ऊंचा कोई साधु का संग करना, इट इज मोर एंड मोर प्रैक्टिकल फॉर अस। लेकिन वृंदावन में, पुरी में यहां हंगामा मच गया। दूसरा संप्रदाय का आदमी भागवत बोल रहा है, अरे भागवत तो हमारा गौड़ीय वैष्णव संप्रदाय का संपत्ति है, यद वैष्णवानम धनम, जिसका संपत्ति रामायण है, ये रामायण चर्चा करे, इष्टदेव राम है, ये करते जाए, कैसे इष्टदेव का कृपा आता है ना, इसका जो मंत्र मिला है, मेरा बात पर ध्यान दे, इट्स नॉट द क्वेश्चन ऑफ फाइटिंग, ये कोई तर्क झगड़ा करने का विषय नहीं है, ये अपना जो रियल सेल्फ है, इसका सर्वाइवल का क्वेश्चन है, द क्वेश्चन ऑफ सर्वाइवल ऑफ आवर रियल सेल्फ, कैसे संभव है। पहला क्वेश्चन है, इनको तो राम जी का मंत्र मिला, जब भी मैं जानता हूं राम जी कृष्ण जी एक ही है, फिर भी मंत्र है, तो राम जी का मंत्र है, राम जी का सब कुछ है, राम गायत्री है, सब कुछ है, तो इसका अंदर में राम जी का कृपा के द्वारा, राम जी का कृपा के द्वारा, राम जी का भजन का जो रहस्य है, राम जी का जो लीला है, रहस्य सिद्धांत, तो ये आ सकता है। इष्टदेव का कृपा होने से अपना अपना इष्टदेव का कृपा का अनुसार आगे बढ़ सकता है। अगर हमारे इष्टदेव राम जी है, हम भागवत जी महाप्राण का रास लीला आदि हम कैसे समझेंगे, कैसे समझेंगे, संभव है, मुखस्त कर सकता है, पंडित तो है, लेकिन गहरा विचार कैसे कर सकता है, संभव नहीं है। लेकिन आदमी पागल बन गया, संप्रदाय का सब सत्यानाश करने के लिए सब जुटे हुए हैं, अपना छोटा सा प्रतिष्ठा के लिए थोड़ा सा अपना प्रतिष्ठा को बचाने के लिए ये संप्रदाय को बिक्री कर सकता है, सांप्रदायिक वाणी वैभव लाइब्रेरी बिक्री कर सकता है। इतना गंदा विचार है, इतना घिरा हुआ इंसान है, ये सब इतना घिरा हुआ इंसान है, सब कुछ कर सकता है, कर रहे हैं। और तर्क करने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि तर्क अप्रतिष्ठ हो
श्रुतयो विभिन्ना नाशौ मुनिर्यस्य मतम न भिन्नम धर्मस्य तथ्यम नीतो गुहायम महायनो येनो गतो सुपंथ्या। महाजन जिस रास्ते पर चला है हमारा महाजन पूर्वजों, हमारा पूर्व सूरी, हमारा पूर्वजों, हमारा पूर्व गुरुवर्गों ने जिस रास्ता दिखाया उसी रास्ते में चलने का कोशिश करो। दूसरे का कोई विचार ग्रहण ना करो, ग्रहण ना करो। स्वमृग श्रेयसाम हेतु पंथ संताप वर्जित अनवाप्त समम पूर्वे जेनो संत प्रतस्थिरे। क्या बताया? स्वमृग श्रेयसाम हेतु पंथ संताप वर्जित अनवाप्त समम पूर्वे जेनो संतो प्रतस्थिरे। इसका विचार दो तीन सप्ताह पहले हो गया था। अभी आप बताओ कैसे सावधानी से, कितना सावधानी से आपको भजन करना है, कितना सावधानी से, कितना होशियारी से, कितना निष्ठा लेकर, संप्रदाय का, गुरु का चरण में निष्ठा लेकर आपको भजन में आगे बढ़ना है। जिस एक बात कह दे सिद्धांत तो विचार है, एक बात गंभीर विचार है, कोई अगर मेरे को प्रश्न करे, गहरा विचार है, कोई अगर मेरे को प्रश्न करे महाराज कैसे समझे, कोई साधु क्या पक्का है, कोई नकली है, को कैसे समझे, हम कैसे समझे, हमने उत्तर दिया आप इजीली समझ जाओगे। बस इतना ही जरूरी है आपका अंदर में कोई डुप्लीसिटी ना रहे। भक्तिविनोद ठाकुर पोपा जी ने ये उत्तर दिया, भक्तिविनोद ठाकुर जी और पोपा जी ने ये उत्तर दिया, अगर आपका अंदर में सिंसियरिटी है भरपूर, अगर आपका अंदर में सिंसियरिटी है भरपूर, डुप्लीसिटी बिल्कुल नहीं है, शरणागत है, रो रहा है, तो इसका लिए भगवान खड़ा हुआ है, इसके लिए भगवान खड़ा हुआ है, क्या असली है क्या नकली है इसका नजर में आ जाएगा। सिर्फ इतना जरूरी है इसका अंदर में डुप्लीसिटी ना रहे, 100% सिंसियर है, शरणागत है, वो सच्चाई को सामना करना चाहता है, बस इतना ही काफी है, उसको समझ में आ जाएगा ये नकली है ये असली है। पापा जी ने ये बात बताया, सच्चे रास्ते पर चलने के लिए आपको आपको पहले सिंसियर बनना पड़ेगा। आप अगर परम सत्व वस्तु को जानने के लिए पागल हो गए हो तो ये भगवान का जुमा है। भगवान आपका सामने झूठा का पर्दा, भगवान आपका सामने झूठा का पर्दा हटाने के लिए बैठा हुआ है। भगवान का काम ही है ये। अगर आप सिंसियर नहीं हो, आप डुप्लीकेट हो, गुरुचरण में शरणागति नहीं है, तो आप भटक जाओगे, हर हालत में भटक जाओगे, इसी रास्ते में नहीं रह सकोगे, क्योंकि आपका सांप्रदायिक निष्ठा नहीं है, अब गुरुचरण में प्रेम भक्ति नहीं है, वैष्णव के लिए प्यार नहीं है, कुछ नहीं है, क्या करोगे। आगे चलकर ये तत्त्व कर्म प्रवर्तनात् का अंदर में कितना गहरा विचार है देखो। अभी दूसरा पॉइंट आता है, भक्तिविनोद ठाकुर जी ने उठाया, यथा लाभे संतोष वा हानि लाभे समज्ञान। यथा लाभे संतोष मतलब संत महात्मा का, पक्का संत महात्मा का ये सिंटम है, पक्का संत महात्मा का ये सिंटम है, ये हर वक्त इसका अंदर में संतोष रहता है, ये संतोषी बाबा, ये संतोषी बाबा हर वक्त संतोष है, क्योंकि भक्ति है तो संतोष तो होगा ही होगा ना, भक्ति अगर है तो संतोष आएगा ही आएगा। बहुत पहले ये सब विचार हमने बताया था,
बहुत पहले हमने सब बताया। भक्ति परेशान भव विरक्तिर अन्नत चैषत्री को एक कालहा प्रपद मानस्य है सुतुष्टि पुष्टि अनुघासम। तो क्या बताया इसमें, भक्ति ही परेशान भव विरक्तिर अन्नत्र, जैसे भक्ति रहने से परो ईशो अनुभव, भक्ति रहने से परो ईशो अनुभव ऑटोमेटिकली रहेगा, भक्ति परोशन भाव। और मेटेरियल विषय में जड़ जगत का बारे में कोई भी इंटरेस्ट नहीं रहेगा। भक्ति परेशान भाव विरक्तिर अन्नत्र, अन्नत्र मतलब आदत देन कृष्ण सेवा, कोई रुचि नहीं है, ऐसे ही हमने बताया। अगर आपका अंदर में भक्ति है तो संतोष जरूर है, नो भक्ति नो सेटिस्फैक्शन, नो भक्ति नो सेटिस्फैक्शन, भक्ति नहीं है तो सेटिस्फैक्शन का कोई सवाल ही नहीं है, इसका सेचुरेशन सेचुरेटेड माइंड नहीं रह सकता है। तो यथालाभे संतुष्ट मने भगवान ने जो मिला दिया, भगवान में भगवान ने जो मिला दिया उसी में संतुष्ट रहो, यथालाभे संतोष। और गीता में भी भगवान ये बताया, भागवत में भी बताया, गीता में भी बताया, पद्म पुराण में भी बताया, बहुत सारे प्रमाण है। अलप देव विनष्टे भक्का छादन साधने अविक्लब मतिर भूत्या हरिरेव धिया सहित, क्या बताया, बड़े मैंने कुछ चीज मिला नहीं, मिलना था लेकिन मिला नहीं। आ ठीक है, मिला नहीं तो ये भी भगवान का इच्छा ही है। अगर मिलना था, अगर मिलना था, मिला नहीं, ठीक है मिला नहीं, ठीक, ये भी ठाकुर जी का इच्छा है, मिला नहीं तो अलब्धे। आज हमको रोटी पानी कुछ नहीं मिला जंगल में, जंगल में रोटी मैं नहीं, क्या करे, ठीक है चलो रूखा सूखा खाकर वृंदावन जंगल का परिक्रमा किया करते थे हम, कभी मुट्ठी चाना, कभी घना घना, कभी घना घना, बहुत सारे खा लिया महाराज, भंडारा हुआ, प्रसाद दिया गुरु वर्गों ने, अच्छा हुआ प्रसाद पाया। हर जगह नहीं जाना, हर जगह भंडारा में नहीं जाना। मैंने इस विषय पर चर्चा किया अंग्रेजी कथा में, बहुत लंबा चौड़ा फॉरेन से प्रश्न आया था, बड़ा गंभीर, बहुत दिन से ही उत्तर दिया। अगर किसी जगह भंडारा लेना है तो आपको विचार बनाना है, कहाँ आप भंडारा पाने के लिए जा रहे हो, इसका आचार्य कौन है, परमजय माधव गोस्वामी महाराज है, श्रीधर गोस्वामी महाराज है, कौन है, और पैसा कहाँ से आया, पैसा कहाँ से आया, और पुजारी कौन है, इसका करेक्टर ठीक है, ये भक्त है ठीक, कौन रसोई, रसोई कौन कर रहा है, रसोई कौन कर रहा है, ये सारे विषय जो है, ये विषय इसका साथ इंटर रिलेटेड है। तो भंडारा हो रहा है, भंडारा खाने जाएंगे, ऐसा नहीं, इसीलिए भजन में पतन हो रहा है। तो भंडारा खाने जाने पहले जाओ, आप विचार करो गुरु कौन है, इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है पैसा कहां से आ रहा है, काला पैसा है कि क्या है। तीसरा, ये मंदिर में जो नियम आचार ठीक है कि नहीं, जो रूसी कर रहे हैं बाहर का तंखा लेके कोई कर रहा है, मैंने खुद देखा एक उल्लू का पट्टा, एक बदमाश है ये, इसका गुरु का नाम नहीं नहीं बोलना चाहता है, गुरु का कलंक है, गुरु अच्छा है लेकिन ये कलंक है। इन्होंने क्या किया, घर गृहस्थ बैठाया और रूसी करके पैसा कमाई करते थे, नाम नहीं बता, मायापुर में रहता है, अभी मर गया कि नहीं ये भी पता नहीं, मर गया कि नहीं ये भी पता नहीं, मेरा पास समय नहीं। ये क्या करता है, हर जगह रसोई का कांटेक्ट लेते थे, रसोई का कांटेक्ट लेते थे, हैरान की बात है, और रसोई का कांटेक्ट लेके ये अपना पड़ोसी है एक लड़का, अच्छा चल चल मेरा साथ चल,
तो रोसी करने के लिए बोले मैं तो वैष्णव नहीं हूं, बस चल कोई बात नहीं, एक तो जनी दे दिया, तिलक लगा दिया, बस चल मेरा साथ करके उसका साथ बट के पैसा कमाया। और उसका नतीजा भी भोगना पड़ा, वो पंगु हो गया, पंगु लाचार बन गया एकदम। तो ऐसा धोखाबाजी चल रहा है। तो भंडारा खाने जा रहा है, ये कोई बड़ा बात नहीं है, भंडारा सच्चा भंडारा है कि क्या है ये देखो, पहले विचार करके देखो। तो कभी अगर गुरु वर्गों का दिया हुआ भंडारा प्रसाद अगर पाया किसी ने, इसमें कोई दोष नहीं है, ठीक है चलो कोई बात, क्योंकि गुरु का भजन बल है वो कर देगा कुछ। तो ये जो है, कभी हमको जंगल में भोजन नहीं मिला, थोड़ा मिश्री पानी और मिश्री पानी ये सब थोड़ा बहुत कुछ है, बादाम फदाम, बाकी चलो कुछ नहीं मिला। अगर कभी एक बड़ा सा मंदिर में हमको थोड़ा प्रसाद मिला, अच्छा है पुजारी अच्छा है कर रहा है, अच्छा एक आदमी आया भोजन भोग लगाया, तो कभी घना घना अच्छा प्रसाद पाया, घना घना मतलब अच्छा प्रसाद, कभी घना घना, कभी मुट्ठी चना, एक मुट्ठा चना चबाकर चलो रूप सनातन का मापी, कभी घना घना, कभी मुट्ठी चना, कभी ओ भी माना, कभी ओ भी नहीं मिला, मुट्ठी चना भी नहीं मिला। तो साधु हर हालत में संतोषी बाबा रहे, हर हालत में वो संतोषी बाबा रहे। तो अलब्धे बा विनष्टे बा भक्त्याच्छादन साधने अविक्लव मतिर भूत्वा हरिमेव धिया सरेत। हर वक्त भगवान का साथ नाता जोड़ के रहना, टू गेट इन कनेक्शन विद द सुप्रीम लॉर्ड ऑल द टाइम विदाउट एनी ब्रेकेज, कोई ब्रेकेज नहीं है, कोई ब्रेकेज नहीं है, जिस बारे में भगवत से हमने बताया ना, हर वक्त अविस्मृति कृष्ण पदार विंदयोर, ये अगर रहे गुरु वैष्णव, गुरु वैष्णव भगवान धाम नाम ये सारी चीज का साथ, अगर गुरु वैष्णव भगवान नाम धाम इन सभी का साथ मेरा नाता जोड़ के रहे, मेरा माइंड का कनेक्शन बने रहे, तो उसमें कोई परेशानी आने का कोई चांस ही है नहीं। आदमी तो परेशान तब बन जाता है जब वो अपना पेशेंसी, अपना धैर्य को, अपना धैर्य को खो बैठता है। आ धैर्य को कब खो बैठता है आदमी, तो परेशान हो जाता है, चंचल हो जाता है, हैं? आदमी तो परेशान हो जाता है, चंचल हो जाता है, कब? जब गुरु वैष्णव का चरण में मन नहीं रहता है तब वो चंचल हो जाता है। तो अलब्धे हम काल ये सब बताएंगे कैसे एक भक्तो है। ये भगवान का एक श्लोक का ऊपर अपना कलम चलाया, कलम चलाया, एक भक्तों का बारे में हम काल आपको बताएंगे, काल चर्चा करेंगे। देखो ये भक्तों ने अनन्नश्चिन्तयन्तो ये यना माम पर्युपासते, अनन्नश्चिन्तयन्तो ये यना माम पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेम वहम्यहम्। ये भक्तों ने ये लाइन को थोड़ा काट दिया, काट के लिखा योगक्षेम बहयामी बहयामी अहम। इसका फर्क क्या है ना, भगवान ने लिखा मैं खुद, जो व्यक्ति रातों दिन हर वक्त 24 घंटा हमारा चिंतन में डूबे रहते हैं, अनन्य चिंतन नो अदर कंसेप्शन, इसका अंदर में कोई कोई उल्टा भावना नहीं है, हर वक्त मेरा ही चिंतन में डूबा हुआ है, अगर ऐसा है तो अनन्य चिंतन तो ये जना माम पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेम वहम्यहम्। भगवान ने ये प्रतिज्ञा करके गीता में बताया, जो जो मेरा अनन्य चिंता में डूबे रहते हैं, आप यकीन मानो मैं उसका योग और खेम
मतलब जो कुछ है उसका प्रोटेक्शन का जुमा मेरा ऊपर है, अगर कुछ चाहिए तो उसका भी जुमा मेरा ऊपर है, मैं दे देंगे। लेकिन ये भक्त जो है वो बोला नहीं नहीं ये तो हो ही नहीं सकता, भगवान कैसे खुद देगा, तो किसी के द्वारा, किसी के द्वारा कराता है, करवाता है, करता है ना, करवाता है, ये चेंज कर दिया। इसका बारे में हम काल आपको बताएंगे, कितना सुंदर विचार है देखोगे तो। अलब्धे बा विनष्टे, कोई हमारा पास कुछ सामान था, विनष्टे जैसे हम उदाहरण देंगे, जगन्नाथ मिश्र का घर में एक ब्राह्मण साधु वैष्णव आया, एक वैष्णव आया बड़ा अच्छा खासा परमहंस वैष्णव, ये अपना भजन में डूबे रहते थे, डूबे रहते थे हर वक्त। जगन्नाथ मिश्र ने बोला आप रसोई बना के खाओ, इधर भजो भोजन बनाओ, भोग भोग लगाओ, रसोई किया। लेकिन गौरंग बाल बाल गोपाल हमारा बाल गौर, इन्होंने भोजन को खराब कर दिया, खराब नहीं किया, ये सोचा कि बच्चा ने झूठन बना दिया। काल इस सब बारे में हम चर्चा करेंगे, आपको बड़ा अच्छा लगेगा। तो ये ब्राह्मण बड़ा संतोषी है, जगन्नाथ मिश्र पैर पकड़ा, महाराज हमारा बच्चा है नादान है, हमारा बच्चा है नादान है, कुछ समझता नहीं है, अच्छा बुरा आप क्षमा करे और दोबारा रसोई करे, ऐसा बोला। ये ब्राह्मण बार बार कह रहे हैं महाराज छोड़ो, आज मेरा तकदीर में, आज मेरा तकदीर में लिखा हुआ नहीं है भोजन, क्या करे, छोड़ दो, नहीं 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 आपको करना पड़ेगा। तो इसका ये जो बच्चा है बालगो, इन्होंने ये जो ब्राह्मण का जो भोग है, ब्राह्मण का जो भोग लगाया, ये भोग को, ये भोग को खाया है, खाया है ना, अच्छा किया ना, प्रसाद बना दिया। लेकिन ब्राह्मण को समझ में नहीं आ रहा है। मैं काल ये दो तीन विषय पर चर्चा करने का इच्छा रखते हुए आज यहाँ हमारा विचार विचार को विश्राम देना जरूरी समझता हूँ, क्योंकि समय हो और एवरीडे ईच हर दिन कंप्यूटर का या तो इंटरनेट का समस्या ये होते ही रहते हैं, बड़ा परेशान हूँ, आनंद नहीं लग रहा है, क्योंकि आप लोगों के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट होना संभव नहीं हो पाता, क्या करूँ। तो इस विषय पर का चर्चा करेंगे। निदेह माध्यम सुलभम सुदुर्लभम प्लवम सुकल्पम गुरु कर्णधारम मयानुकूलेन नवस्यति नवस्यति ऋतम पुमान भवाद्धिम न तरेत स्व आत्मा वांछा कल्पतरुवश्य के पासिंद पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवभ्यो नमो नमः।